किंग बहादुर घोड़े के लिए मॉन्स्टर साइलेंसर बना दिया। तो राम राम मेरे सारे भैया ने, जैसे कि आप सभी को पता है मैं बना रहा हूँ एमपी का सबसे पावरफुल ट्रैक्टर किंग बहादुर घोड़ा, जो कि गुरुवीर भाई के लिए। आज हमें किंग बहादुर घोड़े के लिए मॉन्स्टर साइलेंसर बनाना है। तो मैं कार्डबोर्ड का पेपर ले लेता हूँ और उसे गोल कर देता हूँ। गोल कर देने के बाद हमारा मॉन्स्टर साइलेंसर बन गया था। अब बाकी है साइलेंसर को थोड़ा रियल लुक देना। तो मैं साइलेंसर को ऊपर से थोड़ा सा काट देता हूँ। थोड़ी सी जुगाड़ करने के बाद हमारे साइलेंसर की लुक बिल्कुल रियल आ रही थी। अब बाकी है साइलेंसर को किंग बहादुर घोड़े में लगाना। तो मैं मॉन्स्टर साइलेंसर को किंग बहादुर घोड़े में लगा देता हूँ। कल हम किंग बहादुर घोड़े में कलर कर देंगे। तो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लो और इस वीडियो को गुरुवीर भाई को टैग कर दो और फटाफट से 1K करवा दो।